हेलो दोस्तों, कैसे आप लोग? आशा करता हूँ लोग बढ़िया होंगे। तो गैस यहाँ पर तमिल देख के समझता हूँ किस टॉपिक पर वीडियो होने वाला है। तो गैस क्या आपके पास सैमसंग का गैलेक्सी M06 डिवाइस है? जी गैस, अगर आपके पास भी सैमसंग का M06 से लोग कमेंट कर रहे हैं हमारे डिवाइस में स्पीकर प्रॉब्लम आ रहा है, स्पीकर में साउंड कम आ रहा है या आ नहीं रहा है, कैसे ठीक करें। तो गैस यहाँ पर मैं इस प्रोमो को 100% फिक्स कराऊँ उससे पहले मैं आपसे एक ही बात बोलना चाहूँगा, अगर आपको ये वीडियो पसंद आए, वीडियो को लाइक कर देना। यहाँ पर पहली बार आए सब्सक्राइब कर लेना, हम ऐसे इन्फॉर्मेशन वीडियो भी लेके आते रहते हैं। अगर आपका कोई सवाल है कमेंट कर सकते हो, मैं उस कमेंट कर रिप्लाई देने की कोशिश करता हूँ। वैसे आपका सवाल, आपका रीजन कुछ हो सकता है। ऐसे किसी भाई का सवाल है कि भाई हमने मोबाइल को जब से अपडेट किया है स्पीकर में साउंड कम हो चुका है, या हमारे स्पीकर में धूल मिट्टी बगी जिसकी वजह से साउंड कम आ रहा है, हमारा मोबाइल पानी में हो चुका है, स्पीकर में पानी बच चुका है, किसी भी वजह से आपके डिवाइस में स्पीकर रिगार्डिंग कोई भी प्रॉब्लम आ रही है, आपको इस वीडियो को एंड तक वॉच करना है। यहाँ पर मैं आपको लेके चलता हूँ मोबाइल की स्क्रीन पर, वहाँ पर आपको टिप्स एंड सेटिंग बताऊंगा, सेम सेटिंग आपको फॉलो करनी है, आपका स्पीकर प्रॉब्लम 100% तक फिक्स हो जाएगा। चलिए यहाँ पर मोबाइल की स्क्रीन पर सबसे पहली बात तो आपको जाना है सेटिंग में। जैसे आप सेटिंग में आओगे सबसे नीचे आना एक ऑप्शन दिखाई देगा सॉफ्टवेयर अपडेट का। जैसे किसी भाई का सवाल था कि भाई अपने मोबाइल को जब से अपडेट किया है स्पीकर में साउंड कम हो चुका है, आ नहीं रहा है। तो वैसे यहाँ पर एक चीज़ बोलना चाहूँगा, सैमसंग के डिवाइस में कभी अपडेट के साथ हैं बग आ जाते हैं, जिसकी वजह से हमें काफ़ी सारे इशू देखने मिलते हैं। अगर आपको लगता है अपडेट करने के बाद आपके स्पीकर में प्रॉब्लम आ रही है तो सिंपली आपको नेक्स्ट का वेट करना है, जो कि वो एक बग फिक्स अपडेट को री करेंगे, उसमें आपके बग प्रॉपर तरीके से फिक्स हो जाएंगे। ठीक है, दूसरी बात, ये एक सॉफ्टवेयर इशू होता है, वो सॉफ्टवेयर अपडेट के साथ ही फिक्स कर देते हैं। देन यहाँ पर आपको ना ऊपर की साइड यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा, सॉरी नीचे ही एसेबिलिटी का, ठीक है, इस पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर एक ऑप्शन दिखाई देगा हेयरिंग इंस्ट्रूमेंट का, इस पर आपको क्लिक करना है। हेयरिंग पे आने के बाद यहाँ पर आपको एक नीचे ऑप्शन दिखाई देगा फोन स्पीकर। ठीक है, आपको चेक करना लेफ्ट की साइड है कि राइट की साइड है। ठीक है, अगर ये लेफ्ट या राइट किधर भी दिखाई दे रहा है आपको इसे बीचों बीच में लगा देना डिफॉल्ट पे। जैसे आप इसे डिफॉल्ट पे लगाओगे प्रॉपर तरीके से स्पीकर में से साउंड आने लगेगा, सबसे पहली बात। दूसरी बात, किसी भाई का सवाल होगा भाई हमारा तो ऑलरेडी डिफॉल्ट पे लगा होगा, बीचों बीच में फिर भी साउंड कम आ रहा है या नहीं रहा है। आपको करना क्या है, एक बार लेफ्ट करने के बाद या राइट करने के बाद आपको इसे दोबारा से बीचों बीच में लगा देना है, एक बार मतलब हिला देना ताकि अपडेट हो सके। कभी कोई साउंड ऑटोमेटिक रुक जाता है तो आने लगेगा, सबसे पहली बात। देन आपको आना है बैक। अब किसी भाई का सवाल है स्पीकर में पानी बच चुका है, धूल मिट्टी भर गई जिसकी वजह से साउंड कम आ रहा है, या स्पीकर में कुछ चला गया है जिसकी वजह से साउंड कम आ रहा है, तो आपको करना क्या, किसी एक गूगल पे जाना है ब्राउजर पे। एंड जैसे आप ब्राउजर पे जाओगे यहाँ पे आपको सर्च करना है क्लियर स्पीकर। जैसे आप क्लियर स्पीकर सर्च करोगे आपके सामने एक वेबसाइट आएगी जिसका नाम है फिक्स माई स्पीकर, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे इस पर क्लिक करोगे काफ़ी लाउडली साउंड होगा, धूल मिट्टी पानी डस्ट वगैरह कुछ भी चला गया हो निकल कर फेंक देगा। बट यहाँ पर आपको ऐड वगैरह दिखाई दे सकते हैं, देख सकते हो ऐड आ चुके हैं चारों तरफ, तो आपको ऐड को हटा देना है। और आपको इस ये दिखाई दे रहा है ना वाटर से निकलता हुआ बॉक्स में, इसी पर क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करोगे काफ़ी लाउडली साउंड होगा, धूल मिट्टी डस्ट पानी वगैरह कुछ भी वगैरह होगा आपके स्पीकर में, ये निकाल कर फेंक देगा। चलिए हम क्लिक करते हैं एक बार। तो जैसे आप ऐसे क्लिक करोगे धूल मिट्टी पानी वगैरह सब कुछ निकल जाएगा। आप लगातार इसे 2-3 बार चला देना 20-20 सेकंड तक कम से कम, और आपका स्पीकर पूरी तरह से क्लीन एंड साफ हो जाएगा। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो वीडियो को लाइक करना, यहाँ पर पहली बार है सब्सक्राइब कर लेना, कोई सवाल है कमेंट कर सकते हो। थैंक यू सो मच, आज की वीडियो में बस इतना ही।